अरे यार, अगर ऐसे दिमाग वाले लड़के इस दुनिया में हैं तो शू बनाने वाली पैरागॉन जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां बन पड़ जाएगी। दरअसल दोस्तों, आज ये लड़का और लड़की दोनों लोग ताजमहल देखने आगरा जा रहे थे, लेकिन ताजमहल देखने जाते समय लड़की का शू पूरे तरीके से खराब हो जाता है। शू पहने लायक भी नहीं होता है। नया शू खरीदने के लिए पास में दुकान भी नहीं होता है। इस लड़की को बिना शू डाले चलना भी नहीं आता है। इसीलिए ये लड़की वहीं पर बैठ जाती है और लड़के को बोलती है, तुम मेरे लिए कहीं से भी शू लाके दो, नहीं लाए तो मैं यहीं पर बैठकर रहूंगी। फिर ये सब देखकर लड़के का दिमाग खराब हो जाता है। तब लड़का अपना शू निकालकर लड़की को देता है, लेकिन लड़की बहुत ही घमंडी होती है, लड़के का शू पहनने से मना कर देती है। फिर ये लड़का वहीं पर पड़े हुए सामान से लड़की का शू बनाने लगता है, जिसे देखने के बाद ताजमहल देखने आए लोगों के होश उड़ने वाले हैं। पर उसे देखने से पहले आप लोग राम जी और अल्लाह में से किसे ज्यादा पसंद करते हो? राम जी को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करे और अल्लाह को पसंद करने वाले कमेंट करे। तो दोस्तों, ये देख लो लड़के ने जल्दी जल्दी में कितना मस्त शू बना दिया।